आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। जी, सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम दुआ पढ़ते हैं, ठीक है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी, आज हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। क्या आज हम सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं? मेरे फेवरेट, क्या, अरेबिक। आज हम सबसे पहले अरेबिक रीडिंग करेंगे, फिर उसके बाद फिर हम आगे अपनी स्टोरी की तरफ जाते हैं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जो स्टोरी हमने स्टार्ट की हुई है उसकी तरफ, और फिर उसके बाद फिर हम अपनी गेम्स करेंगे। अच्छा जी। हम्म चलिए, यहाँ से हम रीडिंग कर रहे थे, ठीक है। और ये मैं सबका हैंड कोई रेज नहीं करेगा, मैं खुद से सबसे पूछती जाऊंगी। अच्छा जी, सबसे पहले मैं पूछ रही हूँ जी हानिया आपसे। हानिया, इसकी रीडिंग करें और इसकी ट्रांसलेशन कर दें। हानिया। अल लबनु हारन। हम्म दूध गर्म है। अल्लबनु हारुन। दूध गर्म है। हार कहते हैं गर्म को, और लबन कहते हैं दूध को। अच्छा जी। हानिया की सिस्टर अबीहा। अबीहा करेंगी रीडिंग इसकी। हानिया की सिस्टर अबीहा। अल कमीजु नजीफुन। हम्म अल अल कमीजु नजीफुन। अल कमीसु नजीफुन। ठीक है जी। हाँ जी। नजीफुन का मतलब होता है साफ, और कमीज को हम कमीज कहते हैं उर्दू में। तो अल कमीसु नजीफुन, कमीज साफ है, ठीक है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। आगे हमारे पास एक छोटी सी एक्सरसाइज है। इस एक्सरसाइज में आपने क्या करना है? इकरा वक्तुब मा जबती अवाखिरिल कलिमात। रीड एंड राइट ईच ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स वोकलाइजिंग इट्स लास्ट लेटर। अच्छा, ये देखें, मस्जिद लिखा हुआ है ना, तो मस्जिद के लास्ट में ये जो दाल है उसके ऊपर कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो आपने इसको कैसे पढ़ना है? तनवीन के साथ, मस्जिदुन, ठीक है। लेकिन अगर उसके साथ अल लग गया है मस्जिद के साथ, तो फिर हम इसको कैसे पढ़ेंगे? अल मस्जिदु, ठीक है। मस्जिदुन और अल मस्जिदु, ठीक है जी। इस तरह पढ़ना है। अच्छा जी, अरूश, ये दोनों पढ़ें जो मैंने अंडरलाइन किए हैं। अलमाउ अलमाउन मा अलमाउ माउन। हम्म अल माऊ। अल माऊ एक पेश के साथ, और माउन डबल पेश के साथ, ठीक है। अल माऊ और माउन। अच्छा जी, आगे है जी आयशा। आयशा, ये दोनों पढ़ें। अल बैतु बाबुन। अल बैतु और बाबुन। उसके बाद है जी इशाल। इशाल पढ़ेंगी ये? जी इशाल। मैम मुझे नहीं आता। अभी अच्छा मुझे चलो। रीडिंग करने नहीं आती। अच्छा चलो ठीक है, फिर आप गौर से सुनो। अच्छा जी, हादिया। हादिया। कल कला कलम अल कलम। कलम जो है पहला वाला, उसको उसके मीम के ऊपर क्या आएगा? हादिया, मीम खाली है दोनों का। पहले वाले के ऊपर, मीम के ऊपर क्या आएगा? दो दो पेश आ पेश। जाएंगे। हाँ, तो इसको कैसे पढ़ेंगे? कलमुन। कलमुन। और जिसके साथ अल लगा हुआ है उसकी मीम पे एक ही पेश आएगी, तो इसको हम पढ़ेंगे अल कलमु, ठीक है। सही। अच्छा जी, उसके बाद है जी लाइबा। लाइबा 10। हाँ जी लाइबा, ये पढ़ें जो मैंने अंडरलाइन की है। लाइबा 10। लाइबा पढ़ेंगी या अभी मैं किसी और से पूछ लूं? अल कलब कलब। हम्म बा को कैसे पढ़ना है आपने? अल कलबू। अगर अल लग गया है तो बा को आपकी एक ही पेश आएगी, ठीक है। अगर
अल लग गया है तो फिर बा पे एक ही पेश आएगी, तो ये आ जाएगा अल कलबु। और अगर अल नहीं लगा तो कलबुन, अल कलबु और कलबुन। ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद है पाकीजा। जी, पाकीजा आपने ये दो पढ़ने हैं। जी पाकीजा। कमीज बलदुन। कमील क्या पढ़ेंगे? स्वाद के ऊपर जब आपके पास दो आ जाएगी, पेश आ जाएगी, तो कैसे पढ़ेंगे? कमीजु। कमीसुन, कमीसुन। ठीक है। और उसके बाद वाला दुन। अच्छा, पाकीजा इसको कैसे पढ़ेंगे? इस वाले को अल लगा के, पाकीजा। अल हजरु। अल हजरु, बिल्कुल सही है। अच्छा जी, आगे है जैनब फातिमा। जैनब फातिमा पढ़ेंगी आप, या मैं किसी और से पूछ लूं? जैनब फातिमा, आप पढ़ेंगी या मैं किसी और से पूछ लूं? चलें जी, एमन। एमन ये दो रीड कर दें। एमन सादत। लवालत हिमारा। हम्म। अल वलदू, अगर अल लग गया है तो दाल के ऊपर, यानी आखिरी जो हरफ है उसके ऊपर एक पेश आएगी। और अगर अल नहीं लगा हुआ तो हिमारुन, हिमारुन। और ये अगला क्या आ जाएगा? अल हिमारू, हिमारुन और अल हिमारू। ठीक है जी। अच्छा जी, और उसके बाद ये आ गया हानिया। ये आप पढ़ दें लास्ट वाले टू। हानिया। अल हिसानु हम्म। हिसानुन। अल हिसानु और हिसानुन। अच्छा जी, चलें आज के लिए इतना ही। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी जो थी। हाँ जी, सबसे पहले तो मुझे बताएं कि शिर्क क्या होता है? जी, शिर्क। हमने कल एक लफ्ज पढ़ा था, शिर्क, के हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में शिर्क लोग करने लग पड़े थे। तो ये शिर्क होता क्या है? हाँ जी, अरूश। मैम अल्लाह ताला के साथ किसी और को शरीक ठहराना। अल्लाह ताला के साथ किसी और को शरीक ठहराना। अल्लाह ताला के साथ किसी और को हम कैसे शरीक ठहराते हैं? मतलब क्या करते हैं हम? अल्लाह ताला के साथ हम किसी और को कैसे शरीक ठहराते हैं? क्या करते हैं फिर हम लोग? हाँ जी, इशाल। मैम हम उनके अम्मी अब्बू बना देते हैं, मामा बाबा वैसे। हम अल्लाह ताला की औलाद बना देते हैं। जैसे फरिश्तों को कहते हैं कि वो अल्लाह ताला की औलाद है, ठीक है। या हम कहते हैं कि ये लोग जो है ये अल्लाह ताला के पास जाके हमारी सिफारिश करेंगे, ठीक है। और हम उन लोगों के सामने जाके, वो लोग जिंदा भी नहीं होते हैं, या तो वो बुत बुत होते हैं, पत्थर के या मिट्टी के या लकड़ी के बने हुए। और हम उनके सामने बैठ के जो है वो हाथ पे उठा के दुआएं मांगते हैं, उनके सामने हम सजदा करते हैं। तो लेकिन हमने सजदा किसको करना है? हमने तो सजदा सिर्फ अल्लाह ताला को करना है। क्यों? क्योंकि हमें अल्लाह ताला ने बनाया है, हमें सब चीजें अल्लाह ताला देता है, ये पूरी दुनिया, बल्कि पूरी कायनात, पूरी यूनिवर्स अल्लाह ताला ने बनाई है। तो जब अकेली ये सारी चीजें अल्लाह ताला ने बनाई है और वही इनका मालिक है, वही इनका बनाने वाला है, वही ये सब कुछ चला रहा है, तो फिर हम दूसरे लोग, दूसरे जो बुत हैं और जो कब्रें हैं उनके ऊपर जाके हम क्यों दुआएं मांगे? ठीक है। तो वो लोग क्या करते थे? वो बुतों की इबादत करते थे। तो उसके बाद जो है वो अल्लाह ताला ने किसको भेजा? उनकी इस्लाह करने के लिए, यानी उनकी गाइडेंस देने के लिए सैयदना नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने भेजा। ठीक है जी। सैयदना नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र जो है वो कुरान में बहुत ज्यादा आया है। और ये देखें, ये दिखावा जी, सूरह शुरा, सूरह अनकबूत, सूरह साफात, सूरह मोमिन, इसके अलावा एक पूरी सूरत है कुरान की जिसका नाम ही सूरह नूह है। ठीक है। और उन्होंने जब अपने कौम को आके कहा, क्या कहा उन्होंने? उन्होंने अपनी कौम को आके कहा कि अल्लाह की इबादत करो, सिर्फ सिर्फ वही तुम्हारा माबूद है, ठीक है। और किसी की इबादत ना करो। और बड़े दिन का अजाब, बड़े दिन का अजाब भी जब
क़यामत आ जाएगी, जब सब कुछ खत्म हो जाएगा, एक दिन आएगा और हमने सबने अल्लाह ताला के सामने खड़े होना है, और अल्लाह ताला फिर हमसे पूछेंगे कि मैंने जो जो चीजें आपको दी थी तो आपने क्या किया उनके साथ, आपने कैसे उनको इस्तेमाल किया, आपने जो मैंने आपको इल्म दिया था, आप जो इतना पढ़े लिखे, वो आपने अपनी पढ़ाई को कहाँ इस्तेमाल किया, किस किस्म के कामों में इस्तेमाल किया, आपने अच्छे काम किए या आपने बुरे काम किए। तो वो सारी चीजें हमें जाके बतानी पड़ेंगी, ठीक है। तो उसके कौम के सरदार क्या कहते हैं कि उनके कौम के सरदार उनको कहते थे कि आप तो ना जो है वो गुमराह हो गए हो, यानी आप अजीब, उनको लगता था ये बहुत अजीब अजीब सी बातें कर रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं गुमराह नहीं हूँ, मैं तो परवरदिगारे आलम का रसूल हूँ, यानी अल्लाह ताला की मैं रसूल हूँ, अल्लाह ताला ने मुझे भेजा है आपकी तरफ। और अल्लाह ताला मुझे ऐसी बातें बताते हैं, उनको ऐसी बातें, उनको बातें कौन बताता था, अल्लाह ताला। और उनको कहा कि ऐसी बातें अल्लाह ताला मुझे बताते हैं जिनसे आप बेखबर हो, और मैं तुम लोगों को बचाने के लिए आया हूँ, कि ताकि तुम अल्लाह ताला की नाफरमानी से बचो और तुम पर रहम किया जाए, ठीक है। हमने मेरा ख्याल यहाँ तक रीडिंग कल की थी, ठीक है जी। आज थोड़ी सी हम आगे रीडिंग करते हैं। अच्छा जी, आज सबसे पहले जो रीडिंग हमने करनी है वो है जी हानिया। हाँ जी हानिया, कल आपका माइक, आपका प्रॉब्लम था, आप रीडिंग स्टार्ट करें। मगर इन लोगों ने मगर इन लोगों ने सैयदना नूह अलैहिस्सलाम को झुठला दिया, यानी उनकी बात ना मानी। आपने उन्हें दिन को भी तबलीग दी और रात को भी, तन्हाई में भी और अलानिया भी, लेकिन कोई तरीका कार कारगर कारगर साबित न हुआ। अक्सर लोग बुत परस्ती में मुब्तला रहे और आपसे दुश्मनी करते रहे, यहाँ तक कि आपको और आप पर ईमान लाने वालों को बुरा कहने लगे, शहीद कर देने या जिला वतन जिला कर वतन। देने जिला वतन कर देने की धमकियां देने लगे, उनकी बेइज्जती करते और ज्यादा से ज्यादा तकलीफ पहुंचाते। और उन्होंने सैयदना नूह अलैहिस्सलाम को यहाँ तक कह दिया, हमारा ख्याल है तू वाज़ह गुमराही में मुब्तला है। हम्म। हाँ जी, अब वो सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने क्या किया, उन्होंने उनको तबलीग की, यानी उनको वो उनको बताते रहे, दिन हो रात हो, अकेले में, लोगों में, मजमे में, ग्रुप में, वो हर तरह से लोगों को ये बताते रहे कि ये आप गलत काम कर रहे हो, आप जो बुतों की पूजा कर रहे हो वो आप गलत कर रहे हो। और लेकिन वो उन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने आपसे दुश्मनी शुरू कर दी, ठीक है। आप पर और आपको और आप पर ईमान लाने वालों को वो बुरा भला कहते, उनको शहीद कर देने या जिला वतन कर देने की धमकियां देने लगे, उनकी बेइज्जती करते, उनको तकलीफ पहुंचाते, ठीक है। और यहाँ तक कहते हैं कि हमारे ख्याल में तो आप जो है वो गुमराह हो गए हो, यानी आप जो है वो सही रास्ते से हट गए हो। वो लोग किसको कहते थे, हजरत नूह अलैहिस्सलाम को ये सब कुछ कहते थे, ठीक है। अच्छा, आगे है जी अच्छा जी, पाकीज़ा, आप बेटे यहाँ से शुरू करो। इन तमाम ज्यादतियों के, जी पाकीज़ा। इन तमाम ज्यादतियों के बावजूद सैयदना नूह अलैहिस्सलाम उन्हें नरमी से समझाते रहे। आप उनसे कहते, ए मेरी कौम, मैं गुमराह नहीं हूँ, बल्कि मैं तो सब जहानों के रब की तरफ से रसूल हूँ। मैं तुम्हें अपने रब के पैगामात पहुँचाता हूँ तुम्हारी, और तुम्हारी खैर ख्वाही करता हूँ। और मैं अल्लाह की, आपकी आवाज कट गई बेटे। जी, और मैं अल्लाह की तरफ से वो बातें जानता हूँ जो तुम नहीं जानते, ठीक है जी। ये उन्होंने किसको कहा, अपने कौम के लोगों से उन्होंने कहा, ठीक है। और कौम के सरदार आपकी बात की बातों के जवाब में क्या कहते थे, हादिया। हादिया यहाँ से शुरू करें, कौम के सरदार, हादिया कौन लाइन। कैसे हम्म। जी हादिया। कौम के सरदार आपकी बातों के जवाब में कहने लगे, नूह अलैहिस्सलाम,
हम तेरी बात कैसे मान लें, जबकि तू तो हमारी तरह का एक आदमी है। फिर तेरे पैरोकार भी वो लोग हैं जो हम में हकीर तरीन हैं और हम्म। अक्लो शौर से आरी हैं। हम्म। लिहाजा तो तुझ में कोई ऐसी बात नहीं पाते जो तेरी फजीलत फजीलत। और तेरी फजीलत तो बड़ाई का सबब हो। हमारे ख्याल में तो एक झूठा आदमी है। हमारे ख्याल में तू एक झूठा आदमी है। और कौम के सरदार क्या कहते थे कि जी हम लोग जो हैं वो, हमारे ख्याल में आप जो है आपको कोई अकल ही नहीं है। यानी वो उनको हकीर समझते थे। कौम के सरदार जो है वो इस तरह की बात क्यों करते थे? कोई मुझे बताएगा? वो उनके साथ इतना बुरा सलूक क्यों करते थे? कौम के सरदार क्यों नहीं उनकी कोई बात मानते थे? और ये क्यों कहते थे कि वो झूठे हैं? ये भी कहते थे कि उनके पास अकल नहीं है। जी आयशा। क्योंकि वो कहता था कि मैं अल्लाह हूँ और सब मेरी इबादत करें, कि हजरत नूह कौन अलैहिस्सलाम कहता कहते था? थे कि अल्लाह नहीं ताला। नहीं नहीं, कौम के सरदार ये तो नहीं कहते थे कि मैं अल्लाह हूँ। ये नहीं कहते थे। हाँ जी। कौम के सरदार जो हैं वो बुतों की पूजा करते थे, और हजरत नूह अलैहिस्सलाम उनसे कहते थे कि बुतों की पूजा ना करें। और वो उल्टा उनकी बात मानने को के बजाय वो उनको कहते थे कि नहीं, आप झूठे आदमी हैं, आपको कोई अल्लाह ताला ने नहीं भेजा। और जो है वो आपके पैरोकार, यानी वो लोग जो आप पर ईमान लाए हैं, और वो जो हम में हकीर तरीन और अक्लो शऊर से आ रही हैं। यानी वो लोग थे जो उनके पास दौलत नहीं थी। जो हजरत नूह अलैहि सलाम पे वो लोग ईमान लेकर आए थे जिनके पास दौलत नहीं थी। ठीक है, तो अब कौम के सरदार जो हैं उनको फिर क्या हुआ? वो क्यों फिर हजरत नूह अलैहि सलाम को कहते थे कि आप झूठे हो? जी हानिया, आपने हैंड रेस किया था। मैम, क्योंकि जो उनके सरदार के मतलब उनके बाबा वगैरह वो भी तो हम्म। बुतों की पूजा करते थे, तो वो नहीं चाहते थे कि हम अपने बाप दादा की जो इबादत है उसको हम्म। हम ऐसे ही छोड़ हम्म। दें। हम्म। वो भी मतलब वो कहेंगे वो उसकी मतलब चलती रहे, बुतों की पूजा हम्म। करते रहे। और वो नहीं चाहते कि वो अपनी बुतों की पूजा छोड़े, तो इसलिए वो हम्म। कहते हैं कि हमने तुम्हारी बात नहीं माननी। हम्म। एक तो वो ये कहते थे कि लो हमारे जो बाप दादा थे वो भी तो इन्हीं बुतों की पूजा करते थे ना। अब ऐसी कौन सी बात हो गई कि हम लोग अगर हम लोग गलती पे हैं तो फिर वो लोग भी गलती पे थे? मतलब वो ये चीज मानने को तैयार ना थे। तो अब वो यहाँ पे ये लोग क्या कर रहे थे? ये लोग भी शैतान वाला काम, इबलीस वाला काम कर रहे थे। इबलीस ने क्या किया था? गरूर और तकब्बुर किया था। ये लोग भी गरूर और तकब्बुर का शिकार थे। ठीक है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को, और जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम जो है वो बहुत अमीर नहीं थे। ठीक है। और उनके साथ वो लोग जो उन पर ईमान लाए थे वो भी अमीर नहीं थे, आम आम से लोग थे। तो उनको यही लगता था कि नहीं, ये नहीं, ठीक नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके पास कोई सरदार नहीं है, उनके पास कोई ओहदा नहीं है। तो इसलिए ये ठीक नहीं है। ठीक है ना? किसी के पास अगर ओहदा है, बड़ी गाड़ी है, बड़ा घर है, तो इट डजेंट मीन कि वो आदमी जो है वो, अल्लाह ताला उसको ज्यादा पसंद करते हैं। और जिसके पास बड़ी गाड़ी नहीं है, बड़ा घर नहीं है, वो आम से घर में रहता है, उसके पास गाड़ी नहीं है, तो अल्लाह ताला उसको पसंद नहीं करते। नो, ये बिल्कुल डिफरेंट चीज है। तो कौम के सरदार जो है वो इस वजह से किस चीज का शिकार हो गए थे? उसी चीज का जो कि इब्लीस ने किया, यानी तकब्बुर का। वो कहते थे हम तो बड़ी चीज हैं। क्यों? हमारे पास पैसा भी है, हमारे पास जो है वो ताकत भी है, सब कुछ है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास तो कुछ भी नहीं है। ठीक है ना? अभी उनको पता नहीं था कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम जो है वो अल्लाह ताला के नबी हैं और अल्लाह ताला उनके साथ है। तो जब अल्लाह ताला किसी के साथ हो तो फिर किसी और की जरूरत नहीं रहती है। ठीक है जी। अच्छा जी। एक ही हम पढ़ते हैं कहाँ, हाँ, अरुष। अरुष आप यहाँ से शुरू करें। इन्हें इस बात पर, इन्हें इस बात पर हैरत थी कि एक इंसान खुद को अल्लाह का रसूल बनाता है। हम जैसा इंसान नबी किस तरह हो सकता है? आज भी कुछ लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंसान नहीं मानते, हालांकि कुरान में जा बचा जा जा बचा अंबिया की जुबानी इनकी इंसान होने की सराहत मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी भी कुरान में ये अल्फाज मौजूद हैं कि मैं तुम्हारी ही तरह एक बशर इंसान हूँ। फर्क ये है कि मेरी तरफ वही की जाती है। बहरहाल मैं बहरहाल। बता रहा था बहा
बहरहाल मैं बता रहा था कि जो लोग सैयदना नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुके थे, ईमान ना लाने वाले लोग इनकी भी तौहीन करते थे। हम्म। हाँ जी, उनको ये बात अजीब सी लगती थी कि एक इंसान कैसे अल्लाह ताला का नबी हो सकता है। और यही बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी कुरैश मक्का कहते होते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी वो लोग इसी तरह तंग करते होते थे जैसे हजरत नूह अलैहिस्सलाम को उनके लोगों ने तंग किया था। लेकिन कुरान में बार बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज आए हैं कि मैं भी एक इंसान हूँ आप लोगों की तरह का, ठीक है ना। तो हम इंसान हैं, तो हमारी उसके लिए अल्लाह ताला ने इंसानों को ही भेजना था ना। हमारी गाइडलाइंस के लिए, हमारी गाइडलाइन के लिए अल्लाह ताला ने कोई फरिश्ता नहीं भेजना था, इंसान ही भेजना था, तो इंसान ही के साथ काम होना था। अच्छा जी, थोड़ा सा और रीड कर लेते हैं आयशा, और फिर उसके बाद हम थोड़ी सी ब्रेक लेंगे, और फिर उसके बाद बाकी हम अपनी एक्टिविटी स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, आयशा किधर है जी? आयशा यहाँ से स्टार्ट करें। इनके इंतहाई उनके इंतहाई बुरे सलूक के बाव- बावजूद बावजूद आयशा आपकी आवाज नहीं आ रही बेटे। बावजूद एक दिन सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, ए मेरी कौम, तुम्हारा क्या हाल है कि ख्याल है। अगर मैं इस दलील पर कायम हुआ जो मेरे रब की तरफ से मेरे पास आई है, और इसने अपनी रहमत से भी मुझे सरफराज किया हो, यानी नबूवत अता की हो, लेकिन वो तुमसे छपी रही, तो हम तुम्हें जबरदस्ती इस दलील का कायल कैसे कर सकते हैं, जबकि तुम इससे नफरत करते हो और उससे दूर भागते हो। मेरी कौम में इस वाजो नसीहत पर वाजन से तुमसे किसी इजरत का उजरत। तलबगार नहीं हुआ, हम्म। उजरत का तलबगार नहीं हुआ। मेरा अजर और अजरों बदला अल्लाह ताला के के। जिम्मे है। हम्म। हाँ जी, उनके इंतहाई बुरे सलूक के बावजूद उन्होंने कहा कि अगर अल्लाह ताला ने मुझे बना दिया है, रसूल बना दिया है, तो फिर ये तो अल्लाह ताला की मर्जी है ना। वो जिसको मर्जी बना दे, वो जिसको मर्जी ये ओहदा दे दे। अगर तुम लोगों को नहीं मिला तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? मैं तो तुम लोगों को अल्लाह ताला का पैगाम देने के लिए आया, और मैं तुम लोगों से कोई पैसे नहीं मांगता, कोई उजरत नहीं मांगता, कोई चीज नहीं मांगता। मैं अल्लाह ताला से अजर और बदला जो है वो मेरा अल्लाह के जिम्मे है। अल्लाह जो देना है मुझे अल्लाह ताला देंगे। तो तुम लोगों से तो मैं कुछ नहीं मांग रहा, सिर्फ मैं तुम लोगों को ये चाह रहा हूँ कि एक गलत रास्ते को छोड़ के एक सही रास्ते पे आ जाओ। लेकिन वो फिर भी मानने को तैयार नहीं थे, ठीक है। और वो क्यों मानने को तैयार नहीं थे? बिल्कुल वही इबलीस वाला काम। जैसे इबलीस ने सजदा ना करने से इनकार कर दिया, और उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद वो अटक गया अपनी गलती पे कि नहीं, अब मुझसे गलती होगी तो मैंने माफी मांगनी नहीं है। यही ये लोग भी यही काम कर रहे थे, ठीक है। और हमने क्या करना है? हमने हजरत आदम वाला पाथ फॉलो करना है, यानी अगर गलती हो गई है तो फौरन से अल्लाह ताला से माफी मांगनी है। ठीक है जी, सही है। अच्छा, अब हम ये करते हैं कि यहाँ पे हम लेते हैं एक शॉर्ट ब्रेक, और ब्रेक के बाद फिर 1 मिनट ब्रेक ले रहे हैं। ब्रेक के बाद आप लोग वापस आए, और फिर इंशाल्लाह फिर हम अपने बाकी जो क्विजेज हैं और जो बाकी एक्टिविटीज हैं उनको हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है जी। तो 1 मिनट ब्रेक है। 1 मिनट ब्रेक के बाद दोबारा से आपने साइन इन करना है। स्टार्टिंग की चलो, चलेंगे स्टार्ट करते हैं। What can be seen once in a minute, twice in a moment, and never seen in 1,000
years। जी। क्या चीज है जो मिनट में एक दफा, मोमेंट में दो दफा और थाउजेंड में कभी भी नहीं देखी जा सकती? सोच ले शाबाश। ऐसी क्या चीज हो सकती है जो एक मिनट में एक दफा हम देख लें? जी अबीहा। लेटर एम। लेटर एम। फातिमा अख्तर। लाइट। लाइट। एमल। सेकंड। एमल दोबारा बोलिएगा। सेकंड। अच्छा। हादिया। लेटर एम। जैनब फातिमा। Mom, I was same as she said. हम्म व्हाट डिड यू से? I was same as she said. देन यू शुड ड्रॉप योर हैंड इफ योर आंसर इज द सेम एज शी सेड। अच्छा जी अनाया। अनाया ने भी। अच्छा जी पकीजा। लाइट। लाइट। विशाल। लेटर एम। लेटर एम। अच्छा जी देखते हैं क्या है आंसर। लेटर एम। वंस इन अ मिनट, ट्वाइस इन अ मोमेंट और थाउजेंड में लेटर एम होता ही नहीं है। ठीक है। चलें जी नेक्स्ट। Which tire does not move when a car turns right? दाएं तरफ जब गाड़ी मुड़ती है तो कौन सा टायर जो है वो बिल्कुल मूव नहीं करता? कौन सा टायर है जो मूव नहीं करता जब गाड़ी मुड़ती है और राइट साइड पे मुड़ती है? जी अरोश। मैम गाड़ी के पीछे वाले टायर। पीछे वाला टायर। अच्छा जी जिनका आंसर है गाड़ी का पीछे वाला टायर वो हैंड डाउन कर लें। हम्म एमन। एमन सादत। स्टेयरिंग व्हील। स्टेयरिंग व्हील। स्टेयरिंग व्हील तो मूव करता है ना बेटे, स्टेयरिंग व्हील को तो हम राइट साइड पे मूव करेंगे। एमल। एमल। फ्रंट। फ्रंट व्हील। फ्रंट व्हील भी मूव करेगा। सोचो सोचो जरा थोड़ा सा सोचें। बहुत इजी इसका आंसर है। हाँ जी अबीहा और हानिया। लेफ्ट टायर। लेफ्ट टायर नो, वो भी मूव करेगा। जब आप स्टेयरिंग व्हील को रोटेट करते हैं तो दोनों टायर जो है वो रोटेट करते हैं, दोनों टायर मूव करते हैं। स्टेयरिंग व्हील को मूव करने से एक टायर मूव नहीं करता, तो अगले वाले तो दोनों मूव करेंगे। ठीक है। और गाड़ी को जब आप टर्न राइट की तरफ टर्न कर लें तो पिछले वाले भी मूव करेंगे। जी जैनब फातिमा। हम पिछले वाले नहीं करेंगे। वाले पिछले वाले पिछले करेंगे वाले बेटे। खाली चलेंगे। हम करेंगे पिछले गाड़ी। वाले खाली पिछले बेटे वाले मूव खाली चलेंगे। तो चलना ही ना। विच टायर डज नॉट मूव? मूव तो चारों टायर कर रहे हैं ना, फिर कौन सा टायर है जो मूव नहीं कर रहा? आयशा। लॉक कर देगा। आयशा। मैम जो डिग्गी के अंदर एक टायर एक्स्ट्रा रखा हुआ होता है ना। हम्म जो डिग्गी के अंदर एक एक्स्ट्रा टायर रखा होता है। एमल आपका क्या आंसर है? एमल। बैक लेफ्ट। बैक लेफ्ट। अच्छा चलें जी देखते हैं क्या है। आयशा वाज राइट, द स्पेयर टायर। डिग्गी के अंदर हमने एक एक्स्ट्रा टायर रखा होता है। तो भाई जब गाड़ी मूव कर रही है, चाहे वो राइट को टर्न कर रही है, चाहे वो लेफ्ट को टर्न कर रही है, चाहे वो सीधी जा रही है, तो चारों पहिए उसके जो लगे हुए हैं गाड़ी के साथ, फोर व्हील्स, चारों के चारों मूव करेंगे ना। सिर्फ एक वो वाला टायर नहीं मूव करेगा जो कि गाड़ी की डिग्गी में हमने उसको बंद करके रखा हुआ है। वेरी गुड आयशा। चलें जी खोलें दिमाग को, खोलें अपने।
एम नॉट अलाइव, मैं जिंदा नहीं हूँ, बट आई हैव 5 फिंगर्स, व्हाट एम आई, लेकिन मेरी 5 उंगलियां हैं, मैं कौन हूँ? फातिमा अख्तर। ग्लव। ग्लव। हाँ जी, जिनका आंसर ग्लव है वो हैंड डाउन कर लें। ग्लव वाले हैंड डाउन कर लें। सबका आंसर ग्लव था। अच्छा, चलें देखते हैं, और तो नहीं है किसी का कोई आंसर? चल। वेरी गुड। ग्लव, 5 फिंगर्स। Which word is written incorrectly in a dictionary? डिक्शनरी में कौन सा वर्ड है जो इनकोरेक्टली लिखा जाता है, ये लिखा होता है? सोच लें शाबाश, सोच लें, मैं आपको टाइम दे रही हूँ। हाँ जी, अनाया 12। मिस द वर्ड इनकोरेक्टली। द वर्ड इनकोरेक्टली, जिनका आंसर है वर्ड इनकोरेक्टली वो हैंड डाउन कर लें। जिनका आंसर है कि वर्ड इनकोरेक्टली ही इनकोरेक्टली लिखा जाता है वो हैंड डाउन कर लें। हानिया, आपका सेम आंसर है या वही वाला आंसर है? आपका हैंड क्यों रेज इनकोरेक्ट। है? इनकोरेक्ट। इनकोरेक्ट या इनकोरेक्टली एक ही चीज है ना? इनकोरेक्टली, ये तो इजी था, बहुत इजी सा इसी रिडल को। चलें आगे देखते हैं, नेक्स्ट वन। A truck drove to a village and met 4 cars. How many vehicles were going to the village? एक ट्रक विलेज की तरफ जा रहा था और उसको 4 गाड़ियां मिली। कितनी व्हीकल्स जो हैं वो विलेज की तरफ जा रही हैं? हाउ मेनी व्हीकल्स, व्हीकल्स मीन एनी काइंड ऑफ ऑटोमोबाइल जो जा रही हैं विलेज की तरफ। अच्छा जी, फातिमा अख्तर। 5। 5, जिनका आंसर है 5 वो हैंड डाउन कर लें। 5 वाले हैंड डाउन कर लें। अच्छा जी, इशाल। मैम 6। 6, ओ, जिनका आंसर 6 है वो भी हैंड डाउन कर लें। अच्छा जी, हानिया। मैम सिर्फ एक ट्रक। सिर्फ एक ट्रक, जिनका आंसर है ओनली 1 ट्रक वो हैंड डाउन कर लें। जी, अरमाना। मिस इट्स 5। 5, अच्छा चलें जी देखते हैं, विच इज द करेक्ट आंसर, इज इट 5 और इज इट 6 और इज इट जस्ट 1 ट्रक? इट इज जस्ट अ 1 ट्रक। ठीक है ना, वो जा रहा है विलेज की तरफ और दूसरी गाड़ियां उसको रास्ते में मिल गई हैं। ठीक है, तो ओनली 1 ट्रक इज गोइंग टू द टूवर्ड्स द विलेज। पीपल बाय मी टू ईट बट नेवर ईट मी, व्हाट एम आई? लोग मुझे खरीदते हैं खाने के लिए लेकिन मुझे खाते नहीं है, कौन हूं मैं? जी, पाकीज़ा। मनी। क्या चीज? पाकीज़ा दोबारा मनी। बोलिएगा। मनी। मनी। अच्छा, आयशा। स्पून। स्पून, जिनका आंसर है स्पून वो हैंड डाउन कर लें। इफ योर आंसर इज स्पून देन डाउन योर हैंड। अच्छा जी, अरोश। मैम आ रैपर। रैपर। अच्छा, हादिया।
मनी, मनी, मनी स्पून रैपर। और इसके अलावा अनाया आपका? प्लेट, प्लेट। नंबर 4 हो गए। हाँ जी इशाल? ग्लास, ग्लास। ये ग्लास जो है वो तो हम खा तो नहीं सकते ना, उसमें तो पानी पीते हैं। अच्छा जी, पीपल बाय मी टू ईट हमारे पास हो गए जी, ग्लास, प्लेट, रैपर, मनी, एंड व्हाट एल्स? जी हानिया? क्रॉकरी। क्रॉकरी। क्रॉकरी और प्लेट बेटे एक ही चीज है ना? and ma'am anyone said spoon. जी, इट्स अ प्लेट। प्लेट किसने कहा था? अरुष ने? अरुष आपने बोला था? नो मैम। किसने बोला था प्लेट? अनाया ने? चलें, जिसका प्लेट था उसका आंसर ठीक है। अच्छा जी, ये हो गया। और अब हम करते हैं साउंड्स वाला। सही मजे का, वो मुझे बहुत मजे का लगता है साउंड्स वाला। गेस द साउंड। लास्ट टाइम हमने यहाँ तक किया था, ठीक है जी। अब आगे चलते हैं। जी लिसन केयरफुली। जी, व्हाट डिड यू हियर? जी हादिया? Owl, आउल। आउल हुटिंग। जिनका आंसर है आउल हुटिंग वो हैंड डाउन कर लें। जल्दी से, हरियप हरियप। आउल वाले हैंड डाउन कर लें। अच्छा जी, इशाल? pigeon, पिजन। जिनका आंसर पिजन है वो हैंड डाउन कर लें। हरियप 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 हरियप। पिजन वाले हैंड डाउन कर लें। जी, व्हाट अबाउट यू जैनब फातिमा? ma'am owl, जी फातिमा अख्तर? कबूतर, मैम आपकी आवाज ही नहीं आ रही। यस मैम। मैम आपकी आवाज नहीं आ रही। मैम आपकी आवाज नहीं आ रही। जी मैम कुछ मेरा, बोल रही है ना। जी अब मेरा आ रही है। साइन आउट हो गया। मेरा साइन आउट हो गया था। जी फातिमा अख्तर आप बेटे बता रहे थे। फातिमा अख्तर आप आंसर? कबूतर, कबूतर सही है। चलें जी, देखते हैं कि ये क्या चीज थी। जी, पिजन या कबूतर। जी आयशा? पेपर कट करने की, पेपर कट करने की आवाज। अच्छा, हादिया? बाइक की, बाइक की आवाज। हाँ जी, जिनके ख्याल में बाइक की आवाज थी वो हैंड डाउन कर लें। पेपर कटिंग वाले जो है वो भी हैंड डाउन कर लें। अच्छा जी, फातिमा अख्तर? जैसे लिप्स को हम यू करते हैं
अच्छा, लिप्स की आवाज है, अच्छा। हानिया? मै- मैम खराटे देना। खराटों की आवाज, अच्छा जी। मैम एमल? एमल? जी एमल, आपने हैंड रेस पराठों किया की था। आवाज। खराटों की आवाज। अनाया? मिस कैट परिंग। कैट परिंग, अच्छा, वो बिल्ली जैसे ही वो आवाज निकालती है। चलें जी, देखते हैं कौन सी है, किसकी आवाज थी। खराटों की थी, कैट परिंग थी, पेपर कटिंग थी, क्या था? इट्स अ कैट परिंग। जी लाइबा। लाइबा मिस 10। मिस जनरेटर की साउंड। जनरेटर की साउंड, जिनके ख्याल में जनरेटर की साउंड है वो हैंड डाउन कर लें। जल्दी से जल्दी से जल्दी से, हरी अप हरी अप हरी अप। जनरेटर साउंड। जी पाकीज़ा? वाटरफॉल। वाटर पोरिंग, अच्छा वाटर पोरिंग है तो वो भी हैंड डाउन कर लें। इशाल? मैम ट्रक जा रहा है। ट्रक जा रहा है, अच्छा जी, ट्रक जा रहा है, ट्रक। जिनके ख्याल में ट्रक जा रहा है वो हैंड डाउन कर लें। अच्छा। अरूश? अरूश ने भी हैंड डाउन कर लिया, अच्छा जी। फातिमा अख्तर? वो घास जिससे कट होती है वाली मशीन। घास काटने वाली मशीन, अच्छा जी। और एमल? बाइक। बाइक। अनाया? लॉन मोवर। लॉन मूवर, घास काटने वाली मशीन, दो लोगों ने बताया बाइक। ट्रक जा रहा है। चलें जी, देखते हैं क्या चीज है ये। यस, घास काटने वाली मशीन फातिमा अख्तर ने बताया था और अनाया ने बताया था लॉन मूवर। दोनों का आंसर ठीक है। चलें जी, ये आज हम इतना ही करते हैं। और अब हमारा कौन सा जाएगा जी? अब हमारा जाएगा जी, कॉन्टिनेंट्स। कॉन्टिनेंट्स में हम लास्ट टाइम बात कर रहे थे इंडिया का। और पोस्टल नेटवर्क, पोस्टल नेटवर्क में जो हम भेजते हैं अपने डाक, अपने खत भेजते हैं, आजकल की मॉडर्न चीज टीसीएस। टीसीएस से हमारे क्या आते हैं, हमारे खत भी आते हैं, हमारा सामान भी आता है, पार्सल्स भी आते हैं। तो ये पुराना वाला जो है ना, वो हमारा जो होता था ना, वो पोस्टल होता था, पोस्ट ऑफिस होता था, जो कि गवर्नमेंट का होता था। तो जो हमारे नए वाले जो है टीसीएस जो है वो प्राइवेट है, तो इस वजह से ये थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। रूल आप लोगों को पता है, एक कंट्री आपको बताया जाएगा और तीन कॉन्टिनेंट्स के नाम दिए जाएंगे। जो करेक्ट वाला होगा उसका आपने आंसर बताना है। What about China? Oceania, Asia, or Africa? ये तो बहुत आसान है। चाइना कहाँ है जी? ओशिनिया में, एशिया में, अफ्रीका में? ये तो मेरे ख्याल में सबको पता होना चाहिए। हम्म? चलें, ये अरमाना से पूछते हैं जी। अरमाना? मिस इट्स एशिया। इट्स एशिया। जी, इफ योर आंसर इज एशिया देन डाउन योर हैंड। हाँ जी, एशिया है तो हैंड डाउन कर लें। चले जी, देखते हैं। यस, It's इट्स Asia. एशिया। The Great Wall of China is the longest wall in the world, stretching over 13,000 miles. Which continent does Nigeria belong to? Africa, South America, or Europe? जी नाइजेरिया। नाइजेरिया। इज इट अफ्रीका, साउथ अमेरिका और यूरोप? जी आयशा? अफ्रीका। अफ्रीका। जिनका आंसर अफ्रीका है वो हैंड डाउन कर लें। अफ्रीका वाले हैंड डाउन कर लें जल्दी से। अफ्रीका वाले हैंड डाउन कर लें। जी हानिया, आपका क्या आंसर है? यूरोप।
यूरोप। अच्छा चलें जी, देखते हैं कहाँ पे। It is Africa. इट्स इन अफ्रीका। Nigeria is Africa's most populous country, with over 200 million people. In which continent is Canada? Europe, North America, or Asia? ये तो मेरे ख्याल में सबको याद होगा, कितनी दफा हम उसमें देख चुके हैं। जी लाइबा। लाइबा। नॉर्थ अमेरिका। नॉर्थ अमेरिका। जिनका आंसर नॉर्थ अमेरिका है वो डाउन कर ले। डाउन योर हैंड इफ योर आंसर इज नॉर्थ अमेरिका। जी अरमाना। जी बेटे दोबारा बताइएगा। अरमाना। जी इशाल, आपने हैंड रेज किया। अच्छा एशिया। हाँ जी, इशाल का क्या आंसर है? इशाल किधर गई? यूरोप। यूरोप। अच्छा जी, एक आ गया एशिया, एक आ गया यूरोप, और एक आ गया नॉर्थ अमेरिका। तीनों ही बता दिए हैं सबने। ठीक है जी, अब मैम देख लेते हैं। एशिया। The answer is North America. Canada is the longest coastline of any country in the world. South Africa is part of which continent? Africa, North America, or Antarctica? जी साउथ अफ्रीका। हम्म, साउथ अफ्रीका, नाम से ही पता चल रहा है अफ्रीका में है। ठीक है, ये तो सबको पता चल गया। चलें जी नेक्स्ट। It's Africa. South Africa has three capital cities: Pretoria, Bloemfontein, and Cape Town. हम्म, फातिमा बेटे अपना माइक म्यूट कीजिएगा। फातिमा अख्तर। जी साउथ अफ्रीका जो है उसके 3 कैपिटल सिटीज हैं। हाउ मेनी कैपिटल सिटीज डू वी हैव? हमारे कितने कैपिटल सिटीज हैं पाकिस्तान के? जी फातिमा अख्तर। फातिमा, यस मैम। आपने हैंड रेज किया हुआ बेटे? अच्छा जी अनाया। मिस कराची। हम्म, हमारा कैपिटल कराची है? पाकिस्तान का कैपिटल सिटी कराची कब से हो गया यार? मिस इस्लामाबाद है, इस्लामाबाद। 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 जी इस्लामाबाद है, क्या हो गया भूल गए? कराची इज द कैपिटल सिटी ऑफ सिंध, जो प्रोविंस है सिंध उसका कैपिटल सिटी है। चलें जी आगे देखते हैं। Where is Egypt? Asia, Europe, or Africa? जी इजिप्ट कहाँ पे है? एशिया में, यूरोप में, या अफ्रीका में? वेयर इज इजिप्ट? इज इट इन एशिया, यूरोप और अफ्रीका? पाकीजा। यूरोप। अच्छा जी, जिनका आंसर यूरोप है वो हैंड डाउन कर लें। यूरोप वाले हैंड डाउन कर लें जल्दी से जल्दी से। एमल। एमल आपका आंसर? अफ्रीका। अफ्रीका। जिनका आंसर अफ्रीका है वो हैंड डाउन कर लें। अफ्रीका वाले हैंड डाउन कर लें। जी अरुष, आपका क्या आंसर है? मैम एशिया। एशिया। तीनों ही बता दिए हैं। चलो जी देखते हैं कि तीनों में से कौन सा सही है। It is Africa. अफ्रीका में है बेटे इजिप्ट। In ancient Egypt, the Nile River was considered the lifeblood of the civilization. जी नाइल रिवर, जिसको कहा जाता है कि ये सबसे लंबा रिवर है दुनिया का, तो ये बड़ा इम्पोर्टेंट है वहां पे, कहाँ इजिप्ट में है। और उनकी सिविलाइजेशन के लिए, यानी उनके वहाँ के लोगों के लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है। इट्स लाइक अ लाइफ ब्लड ऑफ द सिविलाइजेशन। जिंदगी उनकी समझा जाता है ये। What about United States? Europe, North America, or Asia? ये तो मेरे ख्याल सबको पता होगा। हम्म, कि यूनाइटेड स्टेट्स जो है वो कहाँ पे है? यूरोप, नॉर्थ अमेरिका,
और एशिया? इज इट इन यूरोप, नॉर्थ अमेरिका और एशिया? हाँ जी, अरमाना। अरमाना। Miss, it's not Armana, please. Armana. अच्छा बेटे, प्लीज टेल मी द आंसर। It's North America. इट्स नॉर्थ अमेरिका, ओके। हाँ जी, अगर आपका आंसर नॉर्थ अमेरिका है देन डाउन योर हैंड। नॉर्थ अमेरिका वाले हैंड डाउन कर लें। अच्छा जी, देखते हैं। The answer is North America. जी, इट्स द नॉर्थ The अमेरिका। United States has the world's largest economy, with a GDP of over $21 trillion. सबसे बड़ी उसकी इकोनॉमी है यूनाइटेड स्टेट्स की, है भी तो इतना बड़ा ना वो। ठीक है, कितनी ढेर सारी उसने जगह जो है वो घेरी हुई है। चलें जी, यहाँ तक अब हमारा जो है वो एंड हो गया आज का सेशन, और इंशाल्लाह कल फिर हम मिलेंगे। ठीक है, और कल अपनी बाकी की जो है वो अपनी एक्टिविटीज हम करेंगे। और आप लोगों ने भूलना नहीं है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जो स्टोरी है उसमें से फिर मैं आप लोगों से क्वेश्चन भी करूंगी अब। ठीक है जी, तो आज के लिए हम इतना ही खत्म करते हैं और चलते हैं। ठीक है, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।